हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पंकज पंजवानी और जावा प्रोग्रामिंग वीडियो लेक्चर सीरीज़ के एक और वीडियो लेक्चर में मैं आज आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं आपको जावा से रिलेटेड एक और ट्रिकी क्वेश्चन बताने वाला हूं। आज हम देखेंगे कि बिना फिज़िकल कांटेक्ट किए हुए कीबोर्ड से कैसे हम टाइप करवा सकते हैं विद द हेल्प ऑफ आवर प्रोग्राम। तो इस प्रोग्राम में हम रोबोट क्लास का यूज़ करेंगे। ठीक है, हम एक ऐसा ऑटोमेटेड प्रोग्राम बनाने वाले हैं जिसमें अपने आप जो है नोटपैड ओपन हो जाएगा और उसमें टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अपने आप मैसेज टाइप होना चालू हो जाएगा। ठीक है, तो इस चीज़ को ऑटोमेटेड प्रोग्राम बनाने के लिए हम रोबोट क्लास का यूज़ कर रहे हैं। रोबोट क्लास जो है कई जगहों पे यूज़ की जाती है जावा में। ठीक है, ये जावा AWT पैकेज के अंदर हमें मिलती है और इसमें जो है हमें हम सेल्फ रनिंग अगर कुछ प्रोग्राम्स बनाना चाहते हैं, टेस्टिंग को ऑटोमेट करना चाहते हैं, माउस कीबोर्ड को कंट्रोल करना चाहते हैं, प्रोग्राम चलते समय अपने आप ऑटोमेटेड तरीके से कंट्रोल करना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम रोबोट क्लास का यूज़ करते हुए कर सकते हैं। और भी काफ़ी यूजेस हैं, मैं पूरा डिटेल में भी रोबोट को इन फ्यूचर बताऊंगा रोबोट क्लास के बारे में। तो अभी तो मेरा एक ट्रिकी क्वेश्चन मतलब फ़नी प्रोग्राम बनाने का मेरा एम था। तो टाइटल मैंने यहाँ पे दिया हुआ है घोस्ट कीबोर्ड टाइपिंग प्रोग्राम इन जावा यूजिंग रोबोट क्लास। तो शुरू करते हैं हम। तो सबसे पहले मैं कुछ पैकेजेस इंपोर्ट करवा लेता हूँ। ये पिछला जो कोड है वो मैं यहाँ से हटा देता हूँ। ओके, क्लास का नाम मैंने रख दिया माय और इसके ऊपर मैं कुछ पैकेजेस डाल देता हूँ। import java डॉट awt। कुछ एक्सेप्शंस आने के चांसेस हैं, इसीलिए एक्सेप्शन क्लास की मुझे ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं कुछ एक्सेप्शन क्लास यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ, awt एक्सेप्शन। ठीक है, मैंने एक AWT एक्सेप्शन क्लास डाल दी और मैं रोबोट क्लास को यूज़ करूँगा अपने प्रोग्राम में। तो मैंने जावा डॉट awt डॉट रोबोट क्लास को यूज़ कर लिया, इंपोर्ट करवा दिया मैंने इस क्लास को। ठीक है, तो रोबोट क्लास जावा डॉट awt पैकेज के अंदर होती है और इसी क्लास के लिए हमें ये एक्सेप्शन क्लास भी यूज़ करनी पड़ेगी, awt एक्सेप्शन। उसके बाद हमने जावा डॉट awt डॉट इवेंट डॉट की इवेंट। ठीक है, मैं की इवेंट का यूज़ करूँगा यहाँ पे क्योंकि मुझे टाइपिंग करना है। ठीक है, मैं चाहता हूँ ऑटोमेटेड अपने आप जो है टाइपिंग होते जाए कीबोर्ड से। तो उसके लिए हमें की इवेंट का यूज़ करना पड़ेगा। तो ये जो क्लास है वो जावा डॉट awt डॉट इवेंट के अंदर है। ठीक है, उसके अलावा मैंने एक और क्लास इंपोर्ट कर ली, import java डॉट io डॉट एक्सेप्शन, सॉरी io डॉट स्टार में लगा देता हूँ। ठीक है, जावा डॉट io पैकेज के अंदर जितनी भी क्लासेस होंगी सब इंपोर्ट हो जाएंगी। उसके बाद मेन फंक्शन के अंदर आके मैं सबसे पहले तो एक्सेप्शंस थ्रो कर देता हूँ। अगर कोई एक्सेप्शन आती है तो अपने आप ये थ्रो कर दे उसको, io एक्सेप्शन कोमा awt एक्सेप्शन। उसके बाद इंटरप्टेड एक्सेप्शन। हम क्या करेंगे यहाँ पे स्लिप फंक्शन का यूज़ करेंगे जो कि थ्रेड क्लास के अंदर होता है। तो जब भी हम स्लिप फंक्शन यूज़ करते हैं तो हमें जो है इंटरप्टेड एक्सेप्शन को यूज़ करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि जो स्लिप फंक्शन के अंदर हम टाइम इंटरवल देते हैं, अगर उस टाइम इंटरवल के कंप्लीट होने से पहले कुछ इंटरप्शन आ जाता है तो वो एक एक्सेप्शन होती है। तो उसको हम हैंडल करेंगे इंटरप्टेड एक्सेप्शन
क्लास की मदद से। अब हमारा एक्चुअल जो गेम है वो स्टार्ट हो रहा है। तो मेन फंक्शन के अंदर आके मैं सबसे पहले तो रन टाइम क्लास का यूज़ कर लेता हूँ, रन टाइम डॉट गेट रन टाइम। ठीक है, हमें नोटपैड ओपन करना है सबसे पहले, तो उसके लिए हम एग्जीक्यूट फंक्शन का यूज़ करेंगे। और एग्जीक्यूट फंक्शन हम यूज़ कर सकते हैं रन टाइम क्लास का ऑब्जेक्ट बना के। ठीक है, तो रन टाइम क्लास का ऑब्जेक्ट हमें मिलता है रन टाइम डॉट गेट रन टाइम फंक्शन को कॉल करके। तो ये ऑब्जेक्ट हमें मिल जाएगा रन टाइम क्लास का। उसके बाद मैं एग्जीक्यूट फंक्शन को कॉल कर दूंगा, और एग्जीक्यूट फंक्शन के अंदर मैंने नोटपैड ओपन करने की कमांड लिख दी, नोटपैड डॉट ई एक्स ई। तो ये हमारा नोटपैड ओपन हो जाएगा। ठीक है, रन टाइम डॉट गेट रन टाइम डॉट एग्जीक्यूट नोटपैड डॉट ई एक्स ई। तो इससे जो है नोटपैड ओपन हो जाएगा, और नोटपैड ओपन होने के बाद मैंने यहाँ पे थ्रेड क्लास का यूज़ करते हुए, अब क्या होगा, नोटपैड एग्जीक्यूट होने की जो कमांड हमने दी है, तो नोटपैड मतलब एकदम से एग्जीक्यूट नहीं होगा, थोड़ा सा टाइम इंटरवल लगेगा। एप्लीकेशन है तो उसको स्टार्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो इसीलिए जब तक मैंने क्या कर दिया, स्लीप फंक्शन को कॉल कर दिया। ठीक है, मैं चाहता हूँ कुछ देर का डिले हमें मिल जाए, तो मैंने इसके अंदर 2000 पास कर दिया। इस 2000 का मतलब है 2 मिली सेकेंड। तो 2 मिली सेकेंड तक आपका प्रोग्राम जो है रुक जाएगा, प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा। ठीक है, तो तब तक क्या होगा, नोटपैड ओपन हो चुका होगा, और नोटपैड ओपन होने के बाद मैं रोबोट क्लास का यूज़ करते हुए टाइप करूँगा, ऑटोमेटिक अपने आप टाइप होते जाए। तो मैंने रोबोट क्लास का एक ऑब्जेक्ट बना दिया, रोबोट इज इक्वल टू न्यू रोबोट। ठीक है, मैंने रोबोट क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया रोबोट नाम का। फिर उसके बाद अब जो भी आप मैसेज टाइप करना चाहते हो, अब आपको वो मैसेज बताना है। ठीक है, कीबोर्ड से वो कीज़ जो आप की कम्बिनेशन जो आप देना चाहते हो, जो मैसेज देना चाहते हो, उसके लिए आपको पूरा की कम्बिनेशन बताना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन यूज़ कर लूँगा जो कि रोबोट क्लास के अंदर है, की प्रेस फंक्शन को मैंने यूज़ कर लिया, और इसके अंदर मैंने की इवेंट क्लास का यूज़ करते हुए जो वर्चुअल कीज़ हैं उनका कम्बिनेशन बता दिया। तो सबसे मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ, हेलो फ्रेंड्स मैसेज देना चाहता हूँ। ठीक है, तो हेलो के लिए मैंने एच लिख दिया। ठीक है, उसके बाद मैं चाहता हूँ एक की प्रेस होने के बाद थोड़ा सा अपन को एक इंटरवल देना है, ताकि अपन को यूज़र को अपन ऐसा फील करवा पाएँ कि एक एक कैरेक्टर टाइप हो रहा है। तो फिर से मैंने स्लीप को कॉल कर दिया, और यहाँ पे थोड़ा सा इंटरवल दे दिया मैंने, 500 लिख दिया, मतलब हाफ सेकंड, 0.5 सेकंड यहाँ पे हमने दे दिया। 1000 का मतलब होता है 1 सेकंड, 500 दिया मतलब हाफ सेकंड। तो एक की प्रेस होगी, एच प्रेस होगा, उसके बाद हाफ सेकंड तक रुक जाएगा। फिर इसी तरीके से मैं पूरा का पूरा हेलो फ्रेंड्स मैसेज देना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे ई लिख दिया। तो बस अब आपको कीज़ बताते जाना है। ठीक है, हेलो के लिए मैंने यहाँ मैसेज दे दिया, तो मेरा हेलो मैसेज कंप्लीट हो गया। उसके बाद मैं एक स्पेस देना चाहता हूँ। ठीक है, हेलो मैसेज के बाद मुझे एक स्पेस देना है। तो स्पेस के लिए आप लिखेंगे, आपको यहाँ पे की यूज़ करनी पड़ेगी, स्पेस के लिए जो की रहेगी वी के अंडरस्कोर स्पेस लिखेंगे। उसके बाद में हेलो के बाद फ्रेंड्स लिखना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे एफ़ का यूज़ कर लिया,
FR, then after I, E, फिर उसके बाद N, D, S। ठीक है, हेलो फ्रेंड्स लिखना है मुझे, FRIENDS। ठीक है, मैसेज आपको जो भी लिखना हो, आप जितना टाइप करना चाहते हैं जितना आप चाहते हैं ऑटोमेटिकली टाइप होते जाए अपने आप बिना फिज़िकल कांटेक्ट के, तो वो सब कीज़ आपको यहाँ अपने प्रोग्राम के अंदर देनी पड़ेंगी। आप टाइप नहीं करेंगे, आपके लिए आपका प्रोग्राम टाइप करेगा। तो मैंने यहाँ पे मैसेज दिया हुआ है हेलो, फिर स्पेस, देन फ्रेंड्स। ठीक है, तो मैं इसको आपको चला के दिखाता हूँ। काम हमारा आई थिंक पूरा कंप्लीट हो गया है। ठीक है, तो मैं इसको कंपाइल करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे ओके इधर आ रही है। मुझे के को कैपिटल करना था कि इवेंट एक क्लास है, तो मैं इसको रिप्लेस कर लेता हूँ कि इवेंट। क्या है कि मैंने काफ़ी जगहों पे इसको यूज़ किया है, तो ठीक है, मैं सर्च में जाके इसको रिप्लेस कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ से कैपिटल के कर दिया इसको, रिप्लेस ऑल। ठीक है, अब शायद मेरा काम हो जाए। ठीक है, मैं दोबारा चला के देखता हूँ। हाँ, फिर से किधर आ रही है यहाँ पे, कैन नॉट फाइंड सिंबल, इंटरप्टेड एक्सेप्शन। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास इधर आ रही है इंटरप्टेड एक्सेप्शन। मैं चेक कर लेता हूँ इसको। सॉरी, ये डबल पी नहीं आएगा, सिंगल पी आएगा, इंटरप्टेड एक्सेप्शन। ठीक है, दोबारा से चलाते हैं। अगेन वही प्रॉब्लम आ रही है, इंटरप्टेड एक्सेप्शन। फिर से सॉरी, आर फिर स्पेलिंग मिस्टेक हो रही है, इंटरप्टेड एक्सेप्शन डबल आर आएगा। ठीक है, तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप देखेंगे अपने आप नोटपैड ओपन हो गया और टाइप होना चालू हो गया है हेलो, फिर फ्रेंड्स। मैं कीबोर्ड से कुछ भी प्रेस नहीं कर रहा हूँ, अपने आप हेलो फ्रेंड्स प्रिंट हो गया। ठीक है, तो ये आपने देखा कि आपने जैसे ही प्रोग्राम को रन किया तो हमारे पास एक नोटपैड फाइल ओपन हो गई और आफ्टर 2000 मिली सेकेंड्स प्रिंट होना चालू हो गया हेलो, फिर फ्रेंड्स। एक एक की के बाद आप देख रहे हो थोड़ा सा स्पेस आ रहा है, थोड़ा सा टाइम इंटरवल मिल रहा है हमें, क्योंकि हमने स्लीप का यूज़ किया हुआ है। ठीक है, तो आप जितना डिले यूज़ करके प्रिंट करना चाहते हैं उतना टाइम इंटरवल आप इस स्लिप के अंदर दे सकते हैं। स्लिप के लिए ही हमने ये इंटरप्टेड एक्सेप्शन क्लास यहाँ पे लगाई है। ठीक है, उसके बाद AWT एक्सेप्शन रोबोट क्लास के लिए, IO एक्सेप्शन क्योंकि हम इनपुट आउटपुट वाला काम कर रहे हैं, टाइपिंग का वर्क कर रहे हैं, तो IO एक्सेप्शन हमें यूज़ करना पड़ेगा जो कि java.io के अंदर है। सो आई होप कि ये वीडियो लेक्चर आपको काफ़ी पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय एंड हैप्पी कोडिंग।